दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों, आज का वीडियो कोई टेक वीडियो नहीं है, बल्कि आज मैं पावर बैंक की अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा। लेकिन अगर आप पावर बैंक लेने के इच्छुक हैं, अगर आप पावर बैंक लेना चाहते हैं, तो मेरी बात मानिए, आप इस पावर बैंक को बाई कीजिए। हमेशा मुझे याद करेंगे, क्योंकि जो इसका एक फर्स्ट वाला वर्जन है जो 10,000 mAh का है, ये है 20,000 mAh का। ठीक है, जो 10,000 mAh का है उसको मैं लेके यूज कर चुका हूँ। जो उसकी क्वालिटी थी, जो फास्ट चार्जिंग मोबाइल को करता था, कि मैं आपको क्या बताऊं। तो दोस्तों, ये है 20,000 mAh का पावर बैंक। इसका नाम है MI पावर बैंक 2i। उसका भी नाम 2i है, इसका भी नाम 2i, लेकिन वो 10,000 mAh का है, ये है 20,000 mAh का। ठीक है, और ये आपको मिल जाएगा 1499 रुपए, मतलब 1500 आपको देना पड़ेगा। इसका लिंक मिल जाएगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप जाके बाई कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप वीडियो देख लीजिए आखिर में इसमें क्या क्या मिलता है और इसकी खासियत क्या है। और दोस्तों हाँ, आपको यहाँ पे एक बटन मिल जाएगा। ठीक है, आपको यहाँ पे एक बटन मिल जाएगा। अगर आप इसको एक बार प्रेस करेंगे, अगर आप इसको एक बार प्रेस करेंगे तो आप अपने बड़े फोन को चार्ज कर सकते हैं। बड़े फोन को चार्ज कर सकते हैं, बड़े से मतलब है एंड्रॉइड फोन को। लेकिन अगर आपके पास छोटा फोन है, सैमसंग गुरु 1200, नोकिया, कोई चाइना फोन है, तो आपको इस बटन को 2 बार प्रेस करना पड़ेगा। लगातार आपको 2 बार प्रेस करना पड़ेगा। जैसे आप 2 बार प्रेस करेंगे, जो इसकी लाइटिंग है ऑटोमेटिक ब्लिंक करने लगेगी, जिससे आपका फोन जैसे ही चार्ज हो जाएगा, जो छोटा फोन है जैसे फुल चार्ज होगा, यह पावर बैंक डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छा इसका फीचर है। तो दोस्तों, मेरा नाम है अरविंद प्रजापति, आप देख रहे हैं हिंदी में सीखो यूट्यूब चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो घंटी है ना, आप उसको दबा दीजिए, ताकि मैं जो भी नई वीडियो डालूं सबसे पहले आप उसको देख पाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मेरे पास है MI का 2i पावर बैंक। आप देख सकते हैं कि इसका बॉक्स है। तो चलिए मैं इसको फटाफट अनबॉक्स कर लेता हूं, और जो इसकी प्राइस है मैं आपको दिखा देता हूं। जो इसकी प्राइस है 1499 रुपये, आप देख सकते हैं। तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वहां से इसको बाई कर सकते हैं अगर आपको पसंद आता है तो चलिए मैं इसको फटाफट इसके प्लास्टिक को हटा देता हूं। तो आप देख सकते हैं कि यह रसीद है, इसमें इसका अमाउंट यहाँ पे दिया गया है 1499 रुपये। तो चलिए मैं इसको साइड में कर देता हूँ। और ये है हमारा पावर बैंक, MI का पावर बैंक, मेड इन इंडिया। आप देख सकते हैं, मेड इन इंडिया। ठीक है, तो चलिए मैं इसको फटाफट ओपन कर लेता हूँ। इससे पहले मैं एक MI का पावर बैंक मंगा चुका हूँ, इसका नाम है MI पावर बैंक 2i, और मैं एक 2i मंगा चुका हूँ जो था लगभग 10,000 mAh का, और ये है 20,000 mAh का। तो काफ़ी बड़ा है यार ये खुल नहीं रहा है, ज़बरदस्ती करना पड़ेगा। तो चलिए मैं इसको निकाल लेता हूँ इसके अंदर से। वाह, बहुत वजन है यार। तो इसमें कुछ नहीं है, मैं इसको कर देता हूँ साइड में। और यहाँ पे आपको मिल जाता है यूजर मैनुअल, आपको कैसे यूज करना है यहाँ पे सब कुछ दिया गया है। ठीक है, आप देख सकते हैं आपको कैसे यूज करना है, यहाँ पे सब कुछ दिया गया है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे है पावर बैंक। तो मैं इसको निकाल लेता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ साइड में। यह जो 10,000 mAh था उससे काफ़ी मोटा है। तो चलिए मैं इसको कर देता हूँ साइड में, और यहाँ पे देख लेते हैं कुछ मिलता है कि नहीं मिलता है। तो ज़रूर मिलेगा यार। इसमें आपको मिल जाता है एक USB केबल। ठीक है, जिससे आप अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। अगली बार मुझे टाइप C भी मिला था इसके साथ में, लेकिन अब की बार ओनली USB। वाह, आप देख सकते हैं काफ़ी मोटा है, काफ़ी मोटा है, बहुत ही मोटा है यार। आप देख सकते हैं बहुत मोटा है। जो मैं 10,000 mAh का पावर बैंक लिया था, इसका आधा था, इसका आधा पतला था। ठीक है, ये उसका 2 गुना मोटा है। तो दोस्तों, अगर हम बात करें इस साइड की, तो आपको यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। इसका डिटेल, कितने mAh का है, कितना आउटपुट है, कितना इनपुट है, इसका नाम क्या है, इसका जो मॉडल नंबर है वो क्या है, यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो जो इसका डिटेल है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं। और यह फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, आपके फ़ोन को बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा। ठीक है, तो अगर हम इस साइड में बात करें, चलिए मैं इसको निकाल देता हूँ। तो दोस्तों, आपको इस साइड में 2 USB पोर्ट मिल जाते हैं, आप एक साथ में 2 फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। और आपको यहाँ पे मिल जाता है इसका चार्जिंग पॉइंट, जिससे आप अपने पावर बैंक को चार्ज कर सकते हैं। ठीक है,
और आपको यहाँ पे मिल जाएगा इसकी लाइटिंग या पावर बैंक कितना चार्ज है आप यहाँ से देख सकते हैं। अगर आप इस साइड में देखेंगे तो एक बटन दिया गया है यहाँ पे, अगर आप इसको प्रेस करेंगे तो बताएगा कितना चार्ज है। आप देख सकते हैं 2 पॉइंट चार्ज है, ठीक है। जो इसकी लाइट है ब्लिंक कर रही है, 2 पॉइंट चार्ज है। तो चलिए मैं अपने मोबाइल को चार्जिंग में लगाता हूँ और देख लेता हूँ चार्ज करता है कि नहीं करता है, ठीक है। तो ये रहा मेरा Note 4। तो आप देख सकते हैं कि कनेक्ट हो चुका है। मैं आपको दिखा देता हूं, आप देख सकते हैं कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। आप देख सकते हैं कनेक्ट हो चुका है। और हाँ दोस्तों, यह फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। जहाँ पे आपका चार्जर 1 घंटे में चार्ज करेगा, वहीं यह पावर बैंक 30 से 45 मिनट के अंदर चार्ज कर देगा आपके फ़ोन को। तो बहुत ही अच्छा पावर बैंक। अगर आप इसको बाई करना चाहते हैं तो इसका लिंक मिल जाएगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप जाके वहाँ से बाई कर सकते हैं। और जो इसकी प्राइस है 1499 रुपये। तो दोस्तों आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, लाइक। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप इसको शेयर कीजिए और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।